मैं हूँ लॉलीपॉप और मैं हूँ च्युइंगम। आप मुझे खाते हो तो कमेंट करें और आप मुझे खाते हो तो लाइक करें, फिर दोनों मिलकर सब्सक्राइब करें। मुझे तो बच्चों से लेकर बूढ़े तक सब खाते हैं और तुम्हें? मुझे तो बच्चे और नौजवान लोग ही खा सकते हैं, तो ये पॉइंट मिलता है लॉलीपॉप को। मेरा स्वाद तो पूरा खत्म ना हो तब तक रहता है। मेरा स्वाद तो सिर्फ 1 मिनट तक ही रहता है, बाद में फीका पड़ जाता है। स्कोर 2-0। मुझे सिर्फ 5 मिनट तक ही खा सकते हो और मुझे तो जितना चाहे उतना घंटे चबा सकते हो। स्कोर 2-1। मुझे चबाने के बाद बबल भी बना सकते हो और मैडम के बालों में चिपका भी सकते हो, लेकिन मुझे खाने के बाद पूरा खत्म ही हो जाता हूँ। स्कोर हो गया है 2-2। तो विनर इज गाइस टाई।